दोस्तों आज की इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि आप कैसे अपने मोबाइल फ़ोन पर कीबोर्ड कनेक्ट कर सकते हैं। इसके लिए हमें एक ओटीजी की ज़रूरत पड़ेगी जो कि आप मार्केट से ख़रीद सकते हैं। तो इसको आप अपने कीबोर्ड के यूएसबी से कनेक्ट कर लेना है और इसके बाद आपको अपने मोबाइल से कनेक्ट कर लेना है। कनेक्ट करने के बाद दोस्तों आप देखेंगे कि आपके मोबाइल स्क्रीन पर यहाँ पर एक नोटिफिकेशन आ जाता है कीबोर्ड कनेक्टेड का। जैसा कि आप यहाँ पे देख पा रहे हैं कि जो कीबोर्ड है वो हमारे मोबाइल फ़ोन से कनेक्ट हो गया है। तो यहाँ पर दोस्तों कीबोर्ड में ये एरो की कीज है और ये कीबोर्ड की जो बटन है और नंबर वाली जो बटन है ये सभी बटन काम करती हैं। इंटर का जो बटन है वो किसी भी फंक्शन को सेलेक्ट करने के लिए या क्लिक करने के लिए होता है। तो यहाँ पर दोस्तों आप कीबोर्ड यूज कर सकते हैं इस तरह से। तो यहाँ पर मैं आपको पहले दिखा देता हूँ कि टाइपिंग कैसे होती है। तो यहाँ पर दोस्तों कीबोर्ड कनेक्ट करने के बाद आप जो भी टाइपिंग करना चाहते हैं वो टाइप कर सकते हैं और अपनी टाइपिंग टेस्ट के लिए जो एग्ज़ाम देते हैं उसकी प्रिपरेशन घर पर बैठ के कर सकते हैं। बहुत ही इजी है। तो यहाँ पर दोस्तों जो वॉल्यूम की बटन है तो इससे भी आपका मोबाइल कंट्रोल हो जाएगा।